Good morning, children. Today I will take your English class. My subject is maths for UKG, but today I will teach you English. I am Rahil madam to teach you maths, but today I am teaching you English. In English, children, we all have learned letter A to Z in LKG, and we have learned A to Z with phonic sounds. phonic sounds आप लोग जानते हैं? phonic sound किसको बोलते हैं? जैसे कि हम लोग जब कुछ वर्ड्स बोलते हैं, जैसे कि अगर मैं बोलूँ ग्लास, जैसे अगर मैं बोलूँ ग्लास, जब मैं ग्लास बोलती हूँ तो ग सुनाई देता है ना. हिंदी में आप लोग ग पहचानते भी हैं. जब मैं ग्लास बोलती हूँ तो आप लोग ग सुनते हैं. ग ग्लास. ठीक है. तो हिंदी में तो इजी होती है, बट इन इंग्लिश ऑल्सो व्हेन वी आर राइटिंग A to Z there is different phonic sound for each letter. जैसे B B ब बॉटल. B ब. जब बॉटल हम लोग बोलते हैं, जब बोतल, या हिंदी में आप लोग जब बोतल बोलते हो और इंग्लिश में बोतल बोलते हैं तो ब साउंड आता है. ओके चिल्ड्रन. तो इंग्लिश और हिंदी दोनों में एक साउंड आता है जब हम लोग किसी भी चीज़ का नाम लेते हैं. तो ये जो हम लोग बोलते हैं उस वक्त कुछ जो साउंड सुनते हैं, दैट इज़ phonic sound. ओके. सो टुडे आई विल टीच यू phonic sound फॉर ईच लेटर. तो इसके लिए आप लोग मेरा नेक्स्ट वीडियो भी ध्यान से देखिए. ओके बच्चों.